मेरी लौकी और तोरई की बेल है। आज मैं हार्वेस्ट करने वाली हूँ कुछ सब्जियाँ, जैसे कि ये तोरई अभी सॉफ्ट है, थोड़ी नरम नरम सी है। इनको हार्वेस्ट कर लेने में अच्छा होता है, क्योंकि ये सब्जियाँ बहुत टेस्टी इसकी बनती हैं। जैसे टाइट हो जाती है तो थोड़ी कम अच्छी लगती है, इसीलिए इसको जब थोड़ी सॉफ्ट रहे तभी इसे तोड़ लेना चाहिए। ये 2 तोरई है हम लोगों को मिली है, और अभी और मिलेंगी। छोटी छोटी बहुत सारी लगी हुई हैं, बट थोड़ी जो बड़ी हैं वो अभी 2 ही मिली हैं। इनकी मैं आज सब्ज़ी बना ली हूँ, क्योंकि मेरी बेटी को बहुत पसंद है ये तोरई की सब्ज़ी।